हेलो दोस्तों, हम लोग आज चर्चा करेंगे खांसी के सिरप के बारे में। कितने भी पुराने से पुराने खांसी हो, यह सिरप लेने के बाद तुरंत ठीक हो जाते हैं। आप कितने घर पे अनेक प्रकार के नुस्खों को अपनाकर खांसी ठीक करने का प्रयास किए हों या खांसी ठीक ना हो तो यह सिरप लेने के बाद आपको खांसी बहुत जल्द ही ठीक हो जाता है। यह सिरप क्लिंटस है। यह सिरप किस किस बीमारी में इसका उपयोग होता है, इसके कितने डोज होते हैं, इसके कितने साइड इफ़ेक्ट होते हैं, यह दवा कब लेना चाहिए, यह दवा कब नहीं लेना चाहिए, इस सारी बात इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। मेडिसिन और बीमारियों से रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। ग्लिंटस सिरप का उपयोग हम लोग खांसी को ठीक करने में, ऊपरी श्वसन तंत्र को संक्रमण को रोकने में, एलर्जी को रोकने में, जुकाम और सर्दी को ठीक करने में, नाक बहने से रोकने में, सूखी खांसी को ठीक करने में, धूलकण से जो खांसी होते हैं उसे ठीक करने में, गले में सरसराहट या खुजली को ठीक करने में, कफ को निकालने में, फ्लू को ठीक करने में और किसी भी प्रकार के खांसी जो होते हैं उसे ठीक करने में बहुत ही कारगर साबित होता है। और सांस लेने में खांसी की वजह से बहुत दिक्कत होते हैं, यह सिरप बहुत ही तुरंत राहत देता है। इसका डोज एडल्ट के लिए सुबह खाना खाने के बाद 10 ml और रात को खाना खाने के बाद 10 ml दिया जाता है। कभी कभी पेशेंट का कंडीशन अधिक खराब होने की वजह से यह दवा का डोज अधिक मात्रा में भी दिया जा सकता है। यह दवा लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करके ही यह दवा का सेवन करें, क्योंकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे कि उल्टी होना, लूज मोशन होना, पेट में गड़गड़ाहट होना, चक्कर आना और भी कई तरह के साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। ऐसे कंडीशन में आप अपने आसपास चिकित्सक में जाकर जल्द ही संपर्क करें। यह दवा सभी मेडिकल स्टोर पे आसानी से उपलब्ध होते हैं। इसका अप्रोक्स प्राइस भी 140 से 45 रुपया के आसपास होता है।